ومرجعه الخلاف يرجع فيما ظهر به إلى أحد مقاصد المكلفين وحدها على تصرفاتهم، وهو ما أشرت إليه في القائمة السابقة. فالجميع متفق على أن القصد غير المشروع إذا ظهر في صلب الأخذ أكثر في نقله، وأنه إذا قامت القرينة القوية على عدم مشروعية ذاك الباعث أدخلت الخلل على التصرف، أدخلت الخلل على التصرف عدل. ولكن إن بقي ذاك الباعث في طي الكتمان فلا يؤثر على صحة الأخذ، وإن كان يلحقه الإثم الأخروي. ومن هنا قالوا بأن أي تأثير فلا يورث أي تأثير على صحة الأخذ، وإن كان يلحقه الإثم الأخروي. ومن هنا قالوا بأن من باع ماله الزكريا قبل الحول فرارا من الزكاة يصح وإن كان مكروها، ولو أساء عشرة زوجته حتى ابتلت بالقرع نفذ في الصحيح، ولو طلقها في مرض وقته فرارا من الميراث نفذ ولم تلفه. وهذا كله راجع إلى عدم الاعتدال بالباعث وحده ما لم يظهر ويرعن في صلب الأخذ أو تقوم قرينة قوية عليه. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے جو اصول ذکر کیے اور اس کے اوپر انہوں نے جو چند باتیں پیش کی، اس پر کیلانی صاحب نے اپنی طرف سے کچھ کلام کیا. اس میں ایک بڑی بات بتلائی کہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے دو فریقوں میں سے جنہوں نے جس مکلف نے اپنے قصد کے اندر شریعت کی خلاف ورزی کرنا چاہا، اور اگرچہ الفاظ میں ظاہر کیا ہو یا نہ کیا ہو، یہ ایک الگ بحث ہے، قرینہ پایا جائے یا نہ پایا جائے، مطلق دلائل کے اعتبار سے ان حضرات کی دلیل زیادہ قوی ہے جنہوں نے اس عمل کے عدم جواز کا فتویٰ دیا کہ یہ عمل مشروع شرعی طور پر نہیں ہوا. البتہ دوسرے حضرات جنہوں نے یہ بات امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح عبارت میں ذکر نہیں کی ہے، ان کا یہ جملہ فن نکاح المحلل تحیل لإرجاء زوجتی الى مطلقها الاول بحیلۃ توافق، یہ جو عبارت ہے اس کے ذریعے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کی یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ انہوں نے مخالفین کی، یعنی جنہوں نے شریعت مطہرہ کی عدم جواز کے ظاہری الفاظ کے باوجود جنہوں نے اس کے جواز کا فتویٰ دیا، مشروعیت کا فتویٰ دیا، ان حضرات نے ایک قسم کا تحیل کیا ہے. جیسے یہاں لفظ آیا تحیل الارجاء، پہلے شوہر کے پاس اس عورت کو واپس پہنچانے کے لیے، پہلے شوہر کے لیے حلال کرنے کے لیے انہوں نے یہ حیلہ کیا، یہ لفظ جو ذکر کیا. لیکن پھر بھی ذکر کرنے کے باوجود آیت کریمہ سے اس کی ان لوگوں کو کچھ دلیل ملتی ہے، اس لیے کہ فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره، یہ عبارت بتلاتی ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ کا بھی منشا یہ ہے کہ دوسرے شوہر کے ساتھ ان کا شادی کرنا پہلے شوہر کے لیے علت کا باعث ہوتا ہے. تبھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث شریف میں فرمایا تم ان کا شہد چکو اور وہ تمہارا شہد چکے. تو الفاظ کے ظاہر سے نفس تحیل تو ہے اپنی جگہ پر، لیکن استدلال ان کا آیت قرآنیہ سے ہے، آیت کے ظاہر میں یہ محسوس ہو رہا ہے. یہ پیش نظر رکھتے ہوئے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ دوسرا جو فریق ہے جن کو مخالفین کے لفظ سے انہوں نے تعبیر کیا، ان کی بھی فی نفس ہی اپنی دلیل اپنی جگہ پر ہے. یہ آگے کہنا چاہتے ہیں رغم امو کا حاضر بیان، امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے مخالفین کی رد کرنے کے لیے جو گفتگو کی تھی، اس گفتگو کے اندر امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے بڑی دقیق اور عمیق بات کی. یہاں تو مختصر ہے، الموافقات کے اندر تفصیل سے جو یہ بحث چھیڑی ہے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے، اس کے مطابق یہ کہہ رہے ہیں کہ یہاں پر چاہے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے مخالفین کی دلیل کا رد کیا ہے اور وہ امام مالک کی طرح ان چیزوں میں عدم جواز اور حنابلہ کی طرح عدم جواز والے ہی، لیکن اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے اصل قاعدے کے اوپر، اس لیے کہ جن حضرات نے بھی اس طرح کا حیلہ کر کے حلالے کو جائز قرار دیا، زکوٰۃ کی ادائیگی کو جائز قرار دیا، مرض الوفات کے اندر اپنی بیوی کو طلاق دینے والی کی طلاق کا اعتبار کیا، ان حضرات نے بھی یقیناً شریعت مطہرہ نے یہ جو چیزیں ذکر فرمائی اور ان مثالوں میں ان حضرات نے اس کے باوجود اس عمل کے جواز کا فتویٰ دیا، ان میں دونوں کے درمیان کوئی فرق نہیں ہے، اس لیے کہ یہ حضرات بھی کتاب و سنت کے دلائل کی روشنی میں ہی فرماتے ہیں. اور دوسری بات یہ کہ انہوں نے دو شرطیں لگائی، دو قیدیں لگائی ہیں. ایک تو احناف کا مسئلہ آپ سن چکے ہیں کہ احناف نے دو قسم کا جملہ انشائیہ اور پھر انشائیہ میں وہ جو نصف کا احتمال فصح کا احتمال رکھتے ہیں اور جو فصح کا احتمال نہیں رکھتے ہیں،
फराइन से जिससे पता चलता हो कि ये इकाला सही तौर पर करार किया जा रहा है, यानी जहाँ इकाले का इम्कान है वहां, जहाँ इकाला नहीं है इका तलाक वगैरह वाले मसाइल वहां तो यही मसला बतलाया। तो अब बात इतनी हुई कि मुकल्लफ ने अपने कस्द के अंदर किसी चीज को किया है लेकिन नीयत उसकी इसके जरिए अच्छी है, इसकी नीयत ऐन शरीयत की मुखालफत की नहीं है, तो ऐसे मौके पर इन दोनों के दरमियान अब फर्क ज्यादा नहीं रहा। इसलिए कि जिन हजरात ने मुखालफत की आयत और अहादीस के जाहिर की या इस कायदे के जाहिर की और इन्होंने मुकल्लफ के कस्दे शारे के मुआफिक अमल न होने के बावजूद, मुखालिफ अमल होने के बावजूद उसके अमल को जवाज का और मशरूयत का फतवा दिया, उन हजरात ने भी ये दो शर्तें लगाई। इनके शुरूत लगाने का मतलब ही ये है कि ये हजरात भी इनके जाहिरी मुखालफत करना नहीं चाहते। ये जो कुछ कहना चाहते हैं कि मुकल्लफ के कस्द का जब जबानी तौर पर तकल्लुम नहीं हुआ है, इसके दिल में क्या है इसका पता नहीं है तो हम हुक्म नहीं लगा सकते, या ये कि उसके दिल में क्या है इसका पता चल सकता हो, कराइन मौजूद है तब भी हम हुक्म लगाएंगे, लेकिन अगर करीना भी नहीं पाया गया तो ऐसे मौके के ऊपर इन उलमाए किराम ने जिन्होंने तहय्युल की गुंजाइश रखी इनका मंशा भी शरीयत की मुखालफत नहीं थी, इसलिए कि कस्द का जहूर हो जाता तो ये भी वही फतवा दे रहे हैं जो फतवा मुआफिकीन ने दिया है आयत और नसूस के। ये कहना चाह रहे इसी सिलसिले में मिसाल देकर समझाते हैं, मोमिन होना कालू भी अन्नमुबा, अपने जकात वाले माल को इसने बेच दिया साल पूरा होने से पहले, और महज फिरार मिनर जकात बेच दिया या हदिया कर दिया, हिबा वाली मिसाल सुन चुके हैं, यहाँ बेचने की मिसाल है, तो अगर से इसकी कराहत तो होगी। और इसी तरीके से एक शख्स अपनी बीवी को खुला पर मजबूर करने ही के लिए इस तरह की बातें कर रहा है कि वो शोहर से खुद खुला मांगे, खुला मांगे तो इसके अंदर फायदा है शोहर को, बहुत सी चीजें जो है वो उससे मुफर यानी वो लिखवाएगा तो लिखवाने की इबारतें ऐसी होगी। हत्ता की एक जगह पर महर अदा नहीं हुई थी, वो 3 साल पहले का किस्सा है, और एक साहब ने खुला करवाया और खुला गिंदा औरत के पास ही लिखवाया कि किसी किस्म का कोई हक मुतालिक नहीं है, महर का भी नहीं, ये भी नहीं, ये भी नहीं, मैंने कहा थोड़ी जुल्म और ज्यादती है। उलमा ने जो खुला करने की इजाजतें जो दी है, और अगर से खुला में फिर आना तो शौहरी की तरफ जा रहे हैं, आखिर खुला करेगा शोहर की रजामंदी ही से तो होगा, फिर वो इख्तलाफ है तलाक मर्दान में जो आगे आयत आ रही है खुला वाली, अहनाफ और शाओफी के दरमियान इख्तलाफ है। कुछ उलमा ने इस सिलसिले के अंदर हजरत मौलाना खालिद साहब और दूसरे हजरत ने खुला के सिलसिले में आयत करीमा में जो मौजूद है और दीगर अइमा ने भी उसी से इस्तदलाल करके इन हजरत ने खुला में निस्बत औलिया की तरफ की है या हाकिम की तरफ की है, जबकि अहनाफ कहते हैं कि नहीं निस्बत तो फिर भी औरत ही के साथ वाबस्ता है। तो निकाह तलाक के इस मसले में एक जुज़वी इख्तलाफ है। हजरत मौलाना खालिद साहब वगैरह ये चाहते हैं कि खुला के अंदर अगर वही पूरा इख्तियार बाकी रहे जो तलाक में है तो फिर फर्क क्या रहा, शरीयत में खुला की इजाजत दे रही है। अइम भाई सलाह साहब यही कह रहे हैं इनकी तरफ निस्बत करते हुए उन्होंने थोड़ा इस मसले के अंदर नरमी का मामला करना चाहा है, और इसलिए खुला को मुकम्मल इस तरीके से न किया जाए कि औरत को खुला की इजाजत दी जाए, लेकिन खुला में पावर तो मर्द ही का रहता है। पाकिस्तान में भी जो खुला के मसाइल है उसके अंदर डॉक्टर तंजीलुर रहमान साहब की कवायद शरिया मानिया है, जिसके अंदर इन्होंने वहां की इस्लामी निजाम चलाने के लिए डॉक्टर तंजीलुर रहमान साहब ने खुला के मसाइल में भी बहुत तफसील से गुफ्तगू की है, और उनका भी थोड़ा रुझान इसी तरफ है। खैर वो तो डॉक्टर है, लेकिन हजरत बिंदोड़ी रहमतुल्लाह अलैह और मुफ्ती मोहम्मद शफी साहब रहमतुल्लाह अलैह दोनों ने इनकी किताब को देखा है। शुरू में तो वो डॉक्टर तंजीलुर रहमान साहब दूसरे फजलुर रहमान साहब थे, और वो हजरत मौलाना फजलुर रहमान साहब नहीं, ये डॉक्टर ये भी यही थे, ये अय्यूब खान के जमाने में थे, और इन्होंने अय्यूब खान को हाकिम वक्त उलूल अम्र बतला दिया था, इसलिए वो जो कहे तो अय्यूब खान को थोड़ा जोश दिलाया था। बात भी ये थी कि 1965 की जंग में पाकिस्तान थोड़ा जीत भी गया था भारत से, 71 में तो शिकस्त खाई बांग्लादेश बन गया, लेकिन उस मौके पर हजरत का उरूज था अय्यूब खान का, हम लोग भी छोटे छोटे थे, 65 के वक्त तो बहुत छोटे थे, लेकिन 71-70 के वक्त 10 साल के हो गए थे, तो हमारे यहाँ भी मशहूर था कि इंडिया जीत जाएगा तो हम सबको भी पाकिस्तान देते तो मुसलमान थे, वो छोटे छोटे बच्चे थे तो इसी तरह की बातें होती थी। खैर 65 की जंग में हजरत बिंदोड़ी ने लिखा है कि काफी मुकाबला कस तक आ गए थे पाकिस्तान की फौज का, जो भी हुआ हो, तो उस वक्त हजरत को अब जोश था कि गोया पाकिस्तान का मैं ही सरबरा हूं, और अब दीनी एतबार से कवानी और ये चीजें मुरतब करने का भी मुझे इख्तियार है,
और इसमें इनको ये फजलुर रहमान साहब कैसे मिले, उस वक्त तंजीलुर रहमान साहब अभी नए नए थे तो कुछ चीज़ों में वो भी इनके साथ थे। बाद में अल्लाह पाक ने इन पर खोला और हज़रत मौलाना मुफ्ती वली हसन टोंकी साहब पाकिस्तान के जो सबसे बड़े मुफ्ती थे हज़रत मुफ्ती शफी साहब के बाद इनसे बाकायदा दर्स की किताबें पढ़ी और पढ़ने के बाद काफ़ी चीज़ें इनसे पढ़ने के बाद फिर किताब लिखी तो सबसे पहले हज़रत बिंदोड़ी ने उनको किताब पर तकरीर लिखी और यही किताब पर कवानीन शरिया पर और फिर उसके बाद मुफ्ती मोहम्मद शफी साहब रहमतुल्लाह अलैह ने भी लिखा। अलबत्ता मुफ्ती शफी साहब रहमतुल्लाह अलैह ने एक जुमला ये नकल फरमाया है कि तहाकुम मुहाकमा कायम करना हमारा काम नहीं है, इमाम शाफी और इमाम अबू हनीफा के दरमियान हम मुहाकमा कायम ना करें, हम दलाइल पेश करें। हमारे मदारिस में जो इस वक्त पढ़ाया जाता है अंतिम मजाहिब में मदारिस में वो यही तरतीब है, लेकिन इस वक्त जो असर हाजिर की नई किताबें छपी है मजाहिब अरबा पर अल्फुल इस्लामी वादिल्लतुह देख लीजिए आप, दोनों की दलीलें पेश कर देते हैं, तहाकुम नहीं करते। लेकिन कोई भी वो महज अहना पर इश्कार नहीं हो सकता, इब्न हजर अस्कलानी जैसे भी मफल नहीं है उनको भी अपने मसलक की तायद करने के लिए, तो हर एक कुछ न कुछ इस तरीके से करते ही है। हजरत मुफ्ती शफी साहब ने तो ये देखा कि ये महाकमा करने वाले डॉक्टर साहब है इसलिए कहीं इसके अंदर इफराद तफरीक का शिकार ना हो इसलिए उनको फरमाया, और हम भी जिक्र करते हैं मदारिस में तो अइम्मा की तरफ निस्बत करते हुए कह रहे हैं, हम नहीं कह रहे कि इमाम शाफी को हम समझा है, जिन्होंने इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह के जमाने में इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह से गुफ्तगू की इनसे पहले या इनके बाद वाले हजरत इमाम मोहम्मद और इमाम अबू यूसुफ थे ही, इमाम मोहम्मद तो उस्ताद भी है इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह के, खैर बात थोड़ी दूर जाए तो ये इस किस्म की मिसालों में कराहत को इन्होंने कहा लेकिन इसके बावजूद निफास किया। इसी तरीके से खुला के जरिए औरत के साथ इतनी बदसुलूकी की कि मजबूर होकर वो खुला पर राजी हो जाए, तलाक तो देना नहीं है जैसे कल परसों सुनाया आपको, वलो तक तो भी सही हो जाएगा ये खुला नाफिज होगा। इसी तरीके से मरद मौत के अंदर भी फिरार मिन अल मीरास नफज़ वलम तरिसु इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह के नजदीक हमारे यहाँ इद्दत तक है, मतलब हासिल ये है कि मालम यजहर वलिकलिन फी सुल्बि लफ्ज सराहतन वो जिक्र नहीं कर रहा है वहां तक हम ये समझेंगे कि इसकी नीयत ऐसी नहीं है, कस्दे शारे की मुखालफत की नहीं है, लेकिन अगर नीयत में आ गया अल्फाज के जरिए आ गया तो कस्दे शारे की मुखालफत जाहिर में आई, इसलिए अहनाब भी और दीगर इम्मा भी जो कायल है शवाफे वगैरह वो भी इस मसले के अंदर इन्हीं के साथ है मालिकिया वगैरह के साथ। ذكرها الإمام الشاطبي ذاكرا لمعنى منع التحيل الذي يكون مقصدا شرعيا كليا أو صحيحا جزئية معتبرة، ومن هذه القواعد إن كان فعل الشرط أو تركه قصدا لإثبات حكم الاقتزاء بسبب أن لا يترتب عليه أثر هذا على سبيل المثال وسعي الباطل. بس ये कहना चाहते हैं कि जैसे एक कायदा इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह ने जिक्र किया कि जो शख्स शरीयत के मकासिद के खिलाफ कोई चीज करेगा तो ये खिलाफ चीज और मुतजाद चीज होगी और उसका अमल बातिल होगा। इसी से मिलते जुलते और कुछ कवायद भी खुद इमाम शाफी ने भी जिक्र किए हैं और दीगर हजरात ने भी जिक्र किए हैं और फिर कैलानी साहब उस पर मिसालें भी दे रहे हैं, वही पहले वाली मिसालों को मुंतबिक कर रहे हैं। उसी में पहला कायदा जिक्र किया है इनका फैलु शर्त अवतरकू शरीयत मुतहरा की तरफ से कुछ कामों के सिलसिले में यानी जवाज और अदम जवाज करने के काम और मना के काम ये दोनों किस्म के होते हैं, उसमें कुछ शर्तें होती है आयत की रोशनी में हादिस की रोशनी में ही शर्तें या फुकहा अपने जमाने में देखते हैं कि लोग इस शर्त का कसरत से इस्तेमाल करके गलत मफहूम निकालना चाहते हैं तो वहां उस शर्त का लिहाज कम किया जाएगा, लेकिन आम मतन पहली मिसाल होती है शरीयत जब किसी अमल के लिए कोई शर्त जिक्र करती है तो उसके करने के सिलसिले में उस शर्त का लिहाज करने के बाद ही वो काबिल एतबार होगा, अब वो इस शर्त को ही मफकूत कर दे या इसी तरीके से मनहियात के अंदर रोकने वाली चीजों के अंदर कि अगर ये शर्त है तो ये मना है और अगर ये शर्त नहीं है तो मना, और वहां पर वो इस शर्त का शरीयत मुतहरा ने जब ये जिक्र किया तो यकीनन शरीयत उस शर्त का एतबार इस बात में भी कर रही है नफी में भी कर रही है अहकाम में भी कर रही है यानी अवामी में भी और नवाही में भी। अब एक आदमी जानबूझकर उस शर्त को छोड़ रहा है तो शरीयत ने इस अमल के लिए इस शर्त को लाजिमी कर दिया और वो इस शर्त को छोड़ रहा है यकीनी बात है। इसी तरह अवतरकुहु कसदन शरीयत ने इसी फैल की फैल उस शर्त अवतरकुहु शर्त को अमल में लाना या शर्त को छोड़ना ये
इस बात और नफी के एतबार से अलग अलग, अवामिल और नहीं के एतबार से अलग अलग होता है। किसी हुक्म को साबित करने के लिए सबब के सिलसिले के अंदर जिसका सबब ने तकाजा किया, यानी शरीयत मुतहरा ने उस हुक्म के साथ इस शर्त को लगाया, अब मुकल्लम इस शर्त को ही मफकूत कर रहा है अपने कस्बे के अंदर ताकि उस पर अमल करना कमजोर पड़ जाए, ढीला पड़ जाए। अल्लाह यतरतब अलैहि असरुफात अमलुन गैरु सही, जब इस तरह करेगा तो यकीनन शरीयत ने जिस शर्त को असर के लिए रखी है वो इस शर्त को भी असर कर रहा है, तो ये भी ऐसा ही हुआ जैसे कस्ते शारे के खिलाफ कर रहा है, इसलिए शुरूत का लिहाज करना भी मुकल्लफ के लिए जरूरी। इसी तरीके से अहनाफ ने कुछ मिसालें कुरान करीम में ऐसी आई जिसमें हमारा और सवाफे का इख्तलाफ हो गया, सिफत का बोला तौलन अय्यन की हल मुहसनात मुमिनात, सूरह शासी में ये मिसाल आप सुन चुके हैं। इस तरह की मिसालें जब दी जाती है तो इसके पेश नजर शरीयत की उन शर्तों का लिहाज करना जरूरी होता है, या शरीयत ने जिस चीज का अदम लिहाज किया आप उसका लिहाज करने जाओ। इस किस्म की जो चीजें होगी शरीयत मुतहरा की, इन शुरूत को तोड़कर, इन शुरूत को छोड़कर, या अपने अमल के जरिए कोई ऐसी चीज करते हैं कि जिसमें शर्त का लिहाज नहीं होता, जैसे आप रात दिन देख रहे हैं बुलियात में, कारोबार के अंदर बहुत सारी शर्तें हैं जो शरीयत ने लगाई है और उसकी खिलाफ वर्जी हो रही है, तो फुकहा ने उसके फसाद का हुक्म लगाया। अब आदमी जानबूझकर ये कहे कि चलो भाई उन जदीद उनके हक की सारिश तो हो जाएगा, इसलिए इस शर्त को मैं तो गलत करके किसी और को बेच दूं, चाहे बाये ने किया हो चाहे मुश्तरी ने किया हो, जब तीसरे को बेचा तो इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ये नहीं कहना चाहते हैं कि जानबूझकर इस तरीके से फासिद शर्तों में ये करते रहो और नतीजतन उसके उसके असर से बचने के लिए भाई उन जरीनों वाला अमल कर लो, तुम दोनों ज्यादा रखो मत इस चीज को अपने पास, बेचने वाला खरीदने वाला, और तीसरे को दे दो ताकि ये माथे पर से धोन उतर जाए और ये गुनाह किसी और के जिम्मे चला जाए। ये नफ्स और शैतान की इस तरीके की हरकतें होती है, यकीनन ये शरीयत के खिलाफ वर्जी कसदन हो रही है। ऐसे मौके पर इमाम साहब रहमतुल्लाह अलैह नहीं फरमाते कि ऐसी शर्तों का लिहाज न करने में भी कोई हरज नहीं है, बल्कि इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह का असल मसलक तो आप सुन चुके हैं कि बेए फासिद है, तो बेए फासिद तकादा करती है कि इस बे को रद्द कर दिया जाए, असल तो यही, या कम से कम ये करे कि बे वही बाकी रखी, चूंकि बातिल नहीं है फासिद है तो जो शर्त लगाई थी उसको वापस ले लो, गलत किस्म की जो बाय मुश्तरी या मबी अगर अहले इस्तेहकाक में से है और मबी का या बाय या मुश्तरी का फायदा पेश नजर है तो ऐसी बे को भी शरीयत मुतहरा ने फासिद करार दिया है। रात दिन इस किस्म की शर्तें लगती है कारोबार में, जिसका पलड़ा भारी वो अपने एतबार से क्या कर लेता है, कारोबार में दूसरे को मनवाता है ऐसा करना पड़ेगा। अभी एक साहब ने सुनाया वल्लाहु आलम, एक साहब ने इनको रकम दी, देने वाले मौलाना है, 5-6 लाख रुपए दिए और साथ में ये कहा कि इससे कारोबार कीजिए, गाड़ियां वगैरह लीजिए और इसमें जो नफा मिले ठीक ठाक करके फिर बेचने का, तो मेरे 10,000 मुतायन हर महीने, चाहे तुम्हारा 25,000 का फायदा हो चाहे 5 पैसे का फायदा हो, ये तो सृजन सही नहीं है आप जानते ही है, लेकिन होता है पैसे वाला है। वो सामने वाले ने ये कहा कि इस तरह की शर्त लगाई, मुझे मालूम नहीं है कि इनकी पूरी तहकीक क्या है, लेकिन कभी कभार अहले इल्म से भी जुहूल, हम आमदन तो नहीं कह रहे हैं लेकिन मसले का जुहूल हो जाता है। हजरत कारी देव साहब रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है, हजरत खान भी रहमतुल्लाह अलैह के जमाने में थाना भवन के बनिए होते थे बाजार में, वो भी सूद के मसले जानते थे। एक मौलाना ने जेवर बेचा और सामने उस जमाने में अंग्रेजी दौर था तो सिक्के जो होते थे चांदी या सोने के होते थे, या कारोबार जो किया उसमें मतलब ये था कि एक तरफ जेवर था एक तरफ दिरहम वगैरह, अब ये दोनों ही क्या है, सोना और चांदी अव्वाले रिबिया में से, तो मजलिस में कब्जा नहीं हो रहा, एक तो ये बात आई, दूसरी कमी बेशी का मसला, चांदी सोना है तो कोई हरज नहीं लेकिन मजलिस का तकाबुज, लेकिन वो तो आलिम साहब कर रहे थे कारोबार, बनिए ने उनको मसला बदलाया। तारी मोहम्मद तेज साहब रहमतुल्लाह लिखा है, धोबी उस पर से भी लल्ला की जरबे लगती थी, वहां भी थाना भवन में भी, और आज भी देख लीजिए वहां जाकर कितनी सादगी से सोए हुए हैं थाना भवन का, अब थोड़ा कुछ थोड़ी तरकीब बदल रहे हैं वो हजरात, कुछ लोगों का कब्जा करने की नीयत है उस पूरे कब्रिस्तान पर, इधर उधर होता है गैरों की है। यहाँ अपना जो मसला है वो ये कि इस किस्म की शर्तें करते हैं लगाते हैं, या कभी शरीयत ने शर्त लगाई वो उसको छोड़ रहे हैं, शरीयत ने किसी शर्त के साथ इस अमल को कहा है और वो इस शर्त का लिहाज नहीं कर रहे हैं, ये दोनों चीजें जायज नहीं होगी, कसदन करे तो भी और निस्यानन करे तो भी। निस्यानन तो इस एतबार से कि इसको मसला जानना जरूरी, और कसदन तो शरीयत की खिलाफ वर्जी अमलन हो रही है। मिसाल दे रहे हैं
ومثال هذه القاعدة طلاق المرأة في مرض الموت بقصد حرمانها من الميراث فإنه إسقاط للشرط الميراثي. شریعت مطہرہ نے یہ کیا ہے کہ مرد اور عورت کا نکاح ہمیشہ رہتا ہے, یعنی نکاح اس لیے ہوتا ہے کہ تعبیدی. اب یہ آدمی مرض الوفات میں اس تعبید کو توڑ رہا ہے, تو شریعت مطہرہ نے یہ مرض الوفات میں اس کو محروم میراث سے محروم کرنے کے قصد سے کر رہا ہے, اور شریعت مطہرہ نے فإنہ اسقاط لشرط المیراث وہ استمرار الحیات الزوجیہ. شریعت مطہرہ نے میراث کی جو اصل حکم لگایا ہے یہ کہ مرنے کے بعد ملتا ہے, یہ دیکھ رہا ہے کہ میرے مرنے سے پہلے اس کو رخصت کر لوں تاکہ ملنے کا سوال ہی پیدا نہ ہو. تو یہ شریعت مطہرہ نے بظاہر جو ایک حکم لگایا ہے کہ مرنے کے بعد میراث ملتی ہے, مرنے سے پہلے نہیں ملتی ہے, زندگی میں ہوتا ہے وہ ہبہ وغیرہ ہوتا ہے. لیکن اب آج کل ایک اور مسئلہ بھی ہے, بہت سے لوگ رات دن اپنی اولاد سے دیکھ رہے ہیں کہ لڑکا بھائی اپنی بہن کو خود دینے والا نہیں ہے. اس دنیا پر باپ اپنی زندگی میں ہی میراث تقسیم کر دیتے ہیں. اس مسئلے میں علماء کا متفقہ فتویٰ تو ہماری فقہی عبادتوں میں یہی ہے کہ زندگی میں جو کچھ دیا جائے گا وہ برابر سرابر دیا جائے. لیکن حضرت مولانا مفتی محمد تقی صاحب کا اور عملاً جو لوگ دینا چاہتے ہیں ان کو خطرے محسوس ہوتے ہیں اپنی اولاد کے سلسلے میں کہ نہیں دے گا بہنوں کو, اس بنیاد کے اوپر وہ زندگی میں میراث کی نیت سے تقسیم کر رہے ہیں. تو حضرت نے اس کی اجازت دی ہے, مطلب یہ نہیں ہے کہ کوئی کسی کو دے تو مفتی صاحب وہاں جا کر کہے کہ نہیں اب آج کل یہ مسئلہ نہیں ہوتا ہے اس لیے آپ نے جو دیا وہ برابر سرابر دینا ضروری نہیں ہے, یہ کہنے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن ایک آدمی میراث کی نیت سے جب دینا چاہ رہا ہے, حدیے کی نیت نہیں کر رہا ہے, میراثی کی نیت سے کر رہا ہے. ایک صاحب آئے تھوڑے سال پہلے, پڑھے لکھے تھے, ماسٹر صاحب تھے ریٹائر ہائی اسکول کے اور جب دعوت تبلیغ میں بھی لگے ہوئے تھے, ابھی بھی ہے زندہ. وہ آئے اور یہ کہا کہ میں اپنی ویل نامہ بنانا چاہتا ہوں. میں نے کہا ویل نامہ تو انگریزوں کا ان کی اصطلاح ہے, ہمارے یہاں تو میراث ہے یا وصیت. اب آپ کیا کرنا چاہتے ہیں, اور ایک وصیت نامہ دوسرا ہے جو حسن الفتاوی کے شروع میں مفتی رشید دنیانی رحمۃ اللہ علیہ نے, آدمی دنیا سے جا رہا ہے تو اپنی اولاد اپنے گھر والوں کو نصیحت کرے, دین کی باتوں کی تلقین تاکید کرے, اور اسی کے اندر پھر شرعی حقوق جو ہے مالیات کے ان کو بھی بتلائے ہو وراثت وغیرہ. تو خیر وہ آئے اور یہ کہا کہ مجھے ابھی ہی میراث تقسیم کرنی ہے. تو میں نے کہا آپ اپنے آپ کو زندہ سمجھ رہے ہیں یا مردہ سمجھ رہے ہیں؟ خیر انہوں نے کہا کہ کس طرح تقسیم ہو. اب ان کی بیوی کا حصہ میں نے لگتا آٹھواں حصہ, تو کہنے لگی کہ بیوی کا, میں نے کہا آپ پہلے مر گئے, میں ٹہنیاں میں بدو لے لی تھی تو دو ہی رہوں جیسے تو کچھ نہیں ملے گا. آٹھواں حصہ شریعت نے جو اس کے حصے میں رکھا ہے, جب آپ یہ کہہ رہے ہو کہ میری میراث تقسیم, تو آپ کو انا للہ ہی سمجھا دیں, اور بیوی زندہ ہے ان کی میراث وہ اگر تقسیم کرنا چاہے تو ان کو انا للہ سمجھیں گے. لیکن ابھی تو یہی ہمارے خاندان میں بھی ایک مسئلہ آیا, ہمارے یہ بھائی اور بھتیجے کے درمیان, باپ اور بیٹے کے درمیان, جو ریٹائر ہوئے اس وقت ان کو لمبی چوری پینشن اور جو کچھ ملا وہ بچے کو دے دیا کاروبار کے لیے. اب وہ کاروبار کے لیے دوسرے ملک میں افریقہ میں وہ کاروبار کرتا رہا. اس کے بعد اللہ پاک نے بہت برکت دی, جب زیادہ مال آتا ہے تبھی لڑائیاں شروع ہوئی. دیوبند میں بھی کچھ مالیت آئی تو ہی 7 سالہ کے بعد, یا اندرا کی نوسط جو سمجھے, اس کے بعد جو مسئلے آئے وہ آئی تھی نہیں 7 سالہ جو بھی ہو. تو مالیات جب کسی کمیٹی کے پاس مال ہوتا ہے تو لوگ ٹرسٹی بننا زیادہ پسند کرتے ہیں, اور جب پیسے نہیں ہوتے ہیں تو کوئی جلدی وہاں پہنچتا نہیں. تو یہ اس طریقے سے یہاں پر بھی ایسا ہوا, ان کے درمیان یہ ہوا کہ مال زیادہ آ گیا اور کافی. اب لڑکے کے ذہن میں آ رہا تھا کہ مجھے اتنے دیے تھے میں نے اتنے کیے, اور والد اور بہنیں بھائی دوسرے تھے وہ یہ سوچ رہے ہیں کہ ان کو دیا تو ہی تو یہ ہوا. تو اب یہ دونوں زندہ ہے. میں نے کہا کہ مسئلہ آسان ہے, آپ دونوں باپ بیٹے ہیں, بیٹھ جاؤ اور آپس میں صلح کر لو کہ میں نے یہ دیا وہ, لڑکا تم نیچے اترے اور تم باپ نیچے اترے, کاروبار آپ دونوں کے درمیان ہوا ہے, بھائی بہنوں کے درمیان نہیں ہوا نا. ابھی زندہ ہو تو میراث نہیں ہو رہی ہے, ابھی باپ کی طرف تو صلح ہو گئی, تو اس کے بعد مسئلہ پوری ملکت کے سلسلے میں سب کچھ ہو گیا تو مسئلہ حل ہو گیا. انتقال کے بعد ساری رپورٹیں ساری بے چینیاں پریشانیاں پیش آئے. تو اس طریقے سے کبھی کبھار لوگ یہ بھی کرتے ہیں. خیر تو فإنہ اسقاط لشرط المیراث, یہ میراث کی شرط کو ثابت کر رہا ہے, یہ جان رہا ہے کہ اس کو میراث تو تب ملتی ہے نہیں جب کہ میری وفات تک یہ میری بیوی کی شکل میں رہے, اور میں پہلے ہی دے دوں تو یہ شرط مفقود ہوئی تو میراث ملے گی نہیں. تو شریعت نے جو شرط لگائی ہے کہ میراث انتقال کے بعد ملتا ہے, یہ میراث کو ثابت کر کے اس کو محروم کرنے کے لیے پہلے ہی دے رہا ہے اس کو طلاق, اس لیے تو وہ استمرار الحیات الزوجیہ.
बीवी शोहर के इंतकाल तक बीवी रहे तब तो मसला अपनी जगह पर है। अब ये शोहर सही कर रहा है कि वहां तक रखूं क्यों मैं इसको, तो सारी बात ही और ये महरूम हो जाएगा, यानी शोहर की इस बात पर अमल नहीं किया जाएगा। और अहनाफ ने एक मजीद और बढ़ा दिया, शवाफ ने तो खैर मान लिया लेकिन अहनाफ ने फहा था अमल गैर सही उन मिन वजीन कहा, मिन वजीन नहीं कहा, इस एतबार से कहा कि इद्दत अगर उसकी पूरी हो गई और शोहर जिंदा है तब तक मुकम्मल खत्म, लेकिन इद्दत न हजरत तस्लीम ले गए तो बीवी का विरास। शरीयत ने उसने शरीयत की नकीज करना चाहिए, शर्त को तोड़ना चाहा तो शरीयत कहेगी कि तू हमारी क्या तोड़ रहा है, तेरे ही तुझे ही मसला ही ये बतला दे कि तू इसमें अब यही न कर सके। शरीयत मुतहरा ने एक चीज को माने बनाया है, यानी शरीयत में आप जानते हैं मानू नियम इब्तिदाल हुक्म, और इसी तरीके से मानू नियम तमामल इल्ला तमामल हुक्म, ये सारी चीजें बेख्तियार की शर्त की बुनियाद के ऊपर बैजो की जाती है, और इसी तरह ऐब वाली मुख्तलिफ फुकाहाए किराम ने उसको अलग अलग मवाने के अंदर शामिल किया है। तो आदमी शरीयत ने किसी चीज से रोका है, माने मना है, अब उस माने का वो लिहाज नहीं कर रहा है और किसी तरीके से कोई चीज वजूद में लाता है, जैसे मिसाल दी, और असल नीयत क्या है, मुस्कितन लिहुक्म मुसब्बब लिहुक्म सबब, इस सबब से जो हुक्म हो रहा है उस हुक्म से साकित करना है। इसकी मिसाल दी यहां इन दोनों कायदों में इमाम शाफी रहमतुल्लाह वही मसिर अलैहि बिमा यहिबु मालहु हिबतन सूरियतन, जाहिर में तो हिबा कर रहा है ताकि ये हिबा उसके लिए वजूबे जकात से माने बन जाए, फुकाह कहेंगे कि ये हिबा ही मोतबर नहीं है, जब मोतबर नहीं तो पूरी रकम पर जकात आई, तो फुकाह के नाम ने यह भी फरमाया लम यक्सिद हिबत हकीकतन इन्नमा कसद, अहनाब ये कहते हैं कि सराहतन इबारत में जिक्र कर दिया तब तक छूटने वाला नहीं है, और नहीं जिक्र किया तो अहनाफ और शवाफी के यहाँ उनके अपने उसूल के अतबार से कुछ गुंजाइशें निकल गई। लेकिन वो मजबूत है इसलिए इल्लत का एतबार, इसलिए इल्लत के बगैर तो मालूम का वजूद ही नहीं होगा, सबब के बगैर तो मुसब्बब का वजूद हो सकता है, ये एक तो मंटी की इस्तेलाह है और एक उसूल फिकह में भी इस्तेलाह के तौर पर ये कलिमात इस्तेमाल होते हैं, इनको असबाब वज़ईया अहकाम वज़ईया में से कहा गया और असबाब वज़ईया में से, और एक बहस इससे पहले आ चुकी है, असबाब वज़ईया शरीयत के अहकाम के सिलसिले में मुअस्सिर होते हैं तो एक तो मंटी की असबाब और मंटी की इल्लतें हैं, उनका तो कोई ताल्लुक नहीं है शरीयत से, और एक फुकहाए किराम में शरीयत मुतहरा को मद्देनजर रखते हुए ही किसी चीज को सबब कहा, किसी चीज को मुसब्बब कहा, किसी को इल्लत कहा, किसी को सबब कहा, किसी को मुसब्बब कहा, तो फुकहाए किराम ने किताब व सुन्नत में गौर करके ही किया, जैसे ये माने इस विरासत से महरूम तो ये माने ऐसा था कि इंतकाल के बाद ही विरासत मिलती है, तो शरीयत ने जिंदगी को यानी शोहर की जिंदगी और औरत की जिंदगी इनमें शोहर अगर इंतकाल पहले कर जाता है तो उसके माल से वो मीरास पाने वाली है, शोहर ने मीरास पाए इससे पहले ही उसको महरूम करने के लिए ये अमल किया तो ये माने पर अमल किया, ये शरीय एतबार से माने हैं, जब तक शोहर जिंदा है औरत को नफसी मीरास में से नहीं मिलेगा, इसलिए कि मीरास तो तकसीम ही होती है तब, इस पर मैंने आपको कहा था कि आजकल कसर से लोग इस तरह चाह रहे हैं कि जिंदगी में ही हल करके मसला जाए, और फिर मिलकतें पेचीदा होती है, मुश्तरक मिलकत या शेयर्स है मिलकत के अंदर इतने से, एक साहब आए बंबई से उनके यही मसले थे, इत्तेफाक से उनको लड़कियां थी लड़के नहीं, तो अब और वालिद साहब भी हयात थे और वालिद साहब ही की बुनियाद पर कारोबार की पूरी मिल्कियत वालिद साहब की थी, तो अब किसी ने उनको मसला बतलाया होगा कहीं सुन लिया तो घबरा कर आए, यहां से ताल्लुक था इनका, तो इन्होंने कहा तो वो ये समझे कि मेरे यहाँ लड़कियां हैं इसलिए मैं महरूम, यानी बाप के इंतकाल बाप से पहले मैं अपनी जिंदगी में इंतकाल कर जाऊं बाप की हयात में तो मेरी औलाद को कुछ मिलने वाला, बात भी थी सही अपनी जगह पर,
लेकिन वो ये समझ रहे थे कि लड़कियां हैं, तो दूसरा इनके साथ आया था, वो भी बड़े होटल वाले थे, उन्होंने कहा कि नहीं, तेरा लड़का होता कि लड़की होती, मीरास में महरूम पोता पोती दोनों होते हैं दादाजी। खैर, तो उनको फिर कहा कि क्या किया जाए। मैंने कहा आसान मसला यह है कि वालिद साहब की हयाती में ही अभी होटल थी और तबेले वगैरह दूसरी चीजें थी, तो अभी आप वालिद साहब की हयाती में ही शेयर तकसीम कर लो और कारोबार को मुश्तरक रखो और इसमें सबका हिस्सा कर दो जो है इस एतबार से, लड़के का इतना, लड़की का इतना, 12.5 लड़कियों का, इस तरीके से शेयर मुतयन कर दो, तो शरी विरासत भी हो गई और वाली साहब के इंतबार हरेक के अपने अपने शेयर के मुताबिक उसको अपनी विरासत वाला हिस्सा मिल जाए। अब उसमें जो नफा हो मुश्तरक कारोबार के अंदर, ये सबका हिस्सा समझ कर मुजारिब समझे गए, रब्बुल माल समझे गए, रजाकाराना समझो, ये एक अलग मसला है। जो भी मसला आता है ना कि बहने कुछ नहीं कर रही है, छोटा भाई कुछ नहीं कर रहा है, अब उनको अपनी लड़की की शादी के लिए 25 लाख रुपये लेने, तो मैंने उनको पूछा कि इतने 25 लाख रुपए लेकर आप क्या करोगे, कारोबार में से 25 लाख जाएगा? तो मैंने कहा जितनी जरूरत है इतना लो और आपके ऊपर कर्जा रखो और कायदा बना दो कि शादी के लिए इसमें से नहीं मिलेगा, जो कुछ मिलेगा वो कर्ज के तौर पर मिलेगा। तो उनको खतरा था कि अभी तो मेरी एक बच्ची है उसकी शादी, और मैं जैसे लूंगा फौरन ये भाई दूसरा कोई बहाना करके 25-25 लाख रुपये यहाँ से लेंगे, तो मैंने तो इतने सालों के बाद लिए, इतनी मेहनत कर और ये अभी ले रहेंगे, तो ये तो 25 लाख के अभी मालिक हो गए और मेरे तो 25 लाख शादी में जाएंगे। तो इस तरीके के तसव्वुरात फिर सोखले वाली भी होती है, औरतें भी जो होती है उनके मसले भी बड़े होते हैं। तो इस बुनियाद के ऊपर तो इस तरह मुश्तरक जो कारोबार होते हैं वहां ये सारे झगड़े और इख्तलाफात आते हैं, तो वहां शरीयत मुतहरा ने जो आसानियां दी है इसके मुताबिक करें। हजरत थानवी ने फरमाया कि खाना पीना साथ में हो लेकिन पकाना अपने घर हो, बिरयानी के रोजाना बैगन लेके आते रहे, बाप अपनी औलाद को मुश्तरक तौर पर रखे, इसमें मसाइल आते हैं, अलग अलग कर देते हैं तो कारोबार में भी तरक्की होती है, जब तक होते हैं साथ में तो खुद न खुद गले पे गंदी मारी ही जाती है। कोई भी पुराने करीम ने हजरत दाऊद अली सलाम ने फरमाया वही न तकी रंगल खोला था, कुछ न कुछ गड़बड़ हो ही जाती है, अगर से वजन न दाऊद अन्नमा फतन ना हो के बाद अल्लाह पाक ने तौबा करवाई हजरत दाऊद सलाम, यानी यक तरफा आपने ये फैसला कर लिया, इसलिए एक तो ये बात, और एक ये है कि नहीं ऐसी कोई भी बात नहीं है, था ही नहीं कोई इंसाफ का मौका, ये तो अल्लाह पाक के फरिश्ते ही तशरीफ लाए थे और ऐसा किया, लेकिन खैर मुझे बतलाने वही ना कतीर मिनल खोला था लहरुदी बाद अलाबाद, बड़े से बड़े मुत्तकी ने परहेजगार हो मुश्तरक कारोबार में इसी तरह होता है। इसीलिए हजरत मौलाना इब्राहिम साहब तामत बरका तुमने हमारा एक भतीजा कारोबार करता है, वही जो अभी पहले मसला कहा उन्हीं ने, तो उनको ये कहा कि कारोबार शिरकत में करो तो जब नफा देता हो उस वक्त अलग हो जाओ। हजरत ने फरमाया बहुत अच्छी चीज, लेकिन दिल मानता नहीं है उस वक्त कारोबार करने वालों का, मिल रहा है तो क्यों अभी तकसीम करे, लेकिन जब खोद होती है तो फिर उस वक्त सारे गड़े, हकीकत में खोद हो तो अभी समझेंगे कि गड़बड़ गई, और ये खुद गड़बड़ करके कहे कि हकीकत में खोद गई, तो ये मसाइल आते हैं। खैर, तो जो मवाने शरीयत ने बतलाए हैं इन मवाने की बुनियाद के ऊपर अगर एक आदमी जानबूझकर उस माने का कसद कर रहा है शरीयत का हुक्म तोड़ने के लिए तो जायज नहीं होगा। अहकाम वज़ईया पर बहस कि अहकाम वज़ईया यानी किताबुल्लाह की आयात ही में लफ्ज है बतौर शर्त के, बतौर सिफत के, अनाब के नजीक को सिफत की शर्त के दर्जे में आप सुन चुके हैं, इसलिए शर्त है सिफत है, इनका जिक्र आयत के अल्फाज में होता है, नज़्म कुरानी में होता है, इसलिए वो आयत ही का जुज समझकर चाहे उनको असबाब वज़ईया कहा, लेकिन इनको असबाब वज़ईया बनाया अल्लाह पाक ने, सबब बनाया, शर्त बदलाई। फुकहाए किराम ने तमाम बुयात और तमाम मामलात के अंदर ये कहा कि ये इसके अरकान है, ये इसकी शर्तें हैं, ये मवाने हैं, ये क्यों तकसीम किया, इसी बुनियाद पर कि कुरान और हदीस से ये चीजें निकल रही थी या कुरान और हदीस के उसूल और जाब्तों से ये उसूल समझ में आ रहे थे, इस बुनियाद के ऊपर इन हजरात ने यह हुक्म लगाया। इसलिए जितनी किताब सन्नत में शर्तें सिफात वगैरह है, कुरान ने जब इसको यहाँ मौसूब भी सिफत जिक्र किया, अकेले जिक्र नहीं किया, वाहदत इंफिरादत, तो यकीनी बात है कि इस सिफत को ये सिफत शरीयत के यहाँ मतलूब है। इसी तरह शर्त के साथ जिक्र किया तो ये शर्त शरीयत को मतलूब है। अब कोई ये कहे कि ये तो असबाब वज़ईया वगैरह मनातिका की इस्तिलाहात है और असबाब को और इन चीजों को आप ये दर्जा दे रहे हैं, तो उसका जवाब दिया जाएगा कि ये गुज़ा तो अपने एतबार से है, लेकिन अहकाम वज़ईया भी मसाइल के इस्तिंबात के लिए मुफीद है। ये बहस आई थी कि अहकाम वज़ईया मुस्तनबत होती है, यानी इसी किताब में इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह और दूसरे हजरात का इख्तलाफ भी जिक्र किया है, इससे पहले आ चुका है।
ويشابه هذين القاعدتين اللذين تتفرعان عن قاعدة من التحيل. القاعدة التي ذكرها ابن رجب رحمه هو من أتى بسبب يفيد الملك بالحلة أو يسقط الواجبات على وجه محرم وكان مما تدعو إليه النفوس ألغي ذلك السبب وصار وجوده كالعدم ولم يترتب عليه أحكامه. المستب عليه بالواجب ما له فرارا من الزكاة والمطلق في مرض موته فرارا من الإرث. والبركان الذي يترتب على التصرف المناقض لقصد الشارع هو بركان العمل في الدنيا والآخرة. أما في الدنيا فبعدم اعتماده منسيا ولا مبرئا للذمه ولا مسقطا للقزائن إن كان عمل عبادة وعدم حصول فوائده شرعا ولا ترتب آثاره من حصول أملاك أو استباحة خروجه أو انتفاع بالمطلوب إن كان العمل من العادية. وأما في الآخرة فبعدم ترتب آثار العمل من الثواب والأجر بل يعتبر معذورا آثما بفساد باعثه ومقصده. انہی دو قاعدوں کی پیش نظر حنابلہ کے یہاں تو مسئلہ یہی ہے، یہ حضرات قبول نہیں کرتے ہیں خلاف شریعت، تو شرط کا لحاظ نہ کرے، معنی کا لحاظ نہ کرے، یا غلط طریقے سے ان کو استعمال کر کے کسی طریقے سے جواز کی کوشش کرنا چاہے تو شریعت نے اس کو مشروط کیا ہے اور آپ غیر مشروط، شریعت نے اس کو معنی بنایا ہے، اس معنی کا فائدہ اٹھا کر اس طریقے سے کریں، تو یہ چیزیں شرعی اعتبار سے اگر کوئی کرے گا اس قسم کی غلط باتیں، جیسے مثال دی انہوں نے زکوٰۃ سے بچتے ہوئے بھاگتے ہوئے اپنے مال کو ہدیہ کرنے والا، اور اسی طریقے سے میراث سے محروم کرنے کے لیے طلاق مرض الوفات میں دینے والا، یہ دونوں شریعت مطہرہ نے جو شرطیں رکھی ہیں ان کے خلاف مقصد کے لیے عمل کرنا چاہتے ہیں، تو شریعت مطہرہ میں من عطا بھی سبب یفید البالک او الحل، کوئی چیز حلال ہو جاتی ہو، کسی چیز کا مالک بنتا ہو، اس طریقے کا کوئی عمل کرے گا حرام طریقے سے تو اس کے اس سبب کو اور اس کے وجود کو کل عدم قرار دیا جائے گا، اس پر کوئی حکم مرتب نہیں ہوگا، چونکہ یہ حضرات حنابلہ میں سے ہے. ہمارے یہاں بھی اگر قصد کا ظہور ہو گیا یا شرط کا، حناب کے یہاں بھی یہی مسئلہ ہے کہ اپنے قصد سے شریعت کی شرط کو بدل رہا ہے، شریعت کے معنی کو غلط استعمال میں لا رہا ہے، اس قسم کی جو شکلیں ہوگی ہمارے یہاں بھی اس کا عمل باطل ہوگا. البتہ مالکیہ اور شوافع اور احناب کے نزدیک تھوڑے اس مسئلے کے اندر گنجائش دی گئی ہے، اگر زبان سے اظہار اس نے نہیں کیا ہے تو اس قسم کی چیز ہے. یہاں پر بھی یہاں تو زبان سے اظہار نہیں ہے لیکن سبب کو رد کرنا یہ دلیل ہے یا شرط کو رد کرنا دلیل ہے کہ وہ جان بوجھ کر یہ کر رہا ہے، شریعت نے جب شرط لگائی ہے تو یہ اس کو غلط قرار دینے کی کوشش کر رہا ہے. یہاں مثال جو دی ہے وہ حنابلہ کے اعتبار سے دی ہے اور مالکیہ کے اعتبار سے، اور امام شاطبی کا رجحان بھی چونکہ اس طرف ہے اس لیے اس قاعدے کے اختتام پر وہ اس قسم کی مثال لا کر یہی چیزیں بتلانا چاہتے ہیں کہ یہ دو قواعد کی روشنی میں بھی اس کا عمل باطل ہو جائے گا. ہمارے یہاں بھی شرط اور صفت کے اندر تو ہنا بھی اعتبار کرتے ہیں، دوسری اور کچھ چیزوں میں اعتبار نہیں بھی ہوتا ہے یا شرعاً گنجائش دے دی جاتی ہے اس کے عمل کے جواز کی، وہ دوسری وجوہات ہوتی ہے، کراہت کے ساتھ بھی اس طرح کی چیزوں کی گنجائش یقینی بات ہے اس کو سمجھا رہے ہیں. والبطلان الذي يترتب على التصرف المناقض لقصد الشارع، شریعت نے جو قصد کیا اس کے منافی، جب آدمی اسی عمل کو کر رہا ہے بے کو شیرا کو وغیرہ کو، تو اب دیکھا جائے گا کہ دنیاوی حکم کیا ہے اخروی کیا ہے، دنیاوی اعتبار سے اس کا عمل شرعاً معتبر نہیں ہوگا، عبادت ہے تو اس کی قضا کرنی پڑے گی، اگر کسی عبادت کو اس شرط کے چھوڑ کر ادا کی ہے تو قضا کرنی پڑے گی، اسی کو سمجھایا ولا مسکتن للقضاء ان کان العمل عبادت و ادب حصول فوائد شرعاً، اس کا کوئی فائدہ شرعی حاصل نہیں ہوگا، ملک کا اس کو مالک ہونے کا فائدہ حاصل نہیں ہوگا. اسی طریقے سے فرار من الزکاۃ، زکاۃ سے اپنے مال کو بچانے کے لیے اس طرح کر رہا ہے تو حنابلہ یہ کہتے ہیں کہ یہ قابل اعتبار نہیں ہوگا، اس پر شرعی ملکیت کے حصول، املاک کے حصول کے آثار مرتب نہیں ہوں گے، اس کو مالک نہیں سمجھا جائے گا، اور یہ مال جو اس نے زکوٰۃ کی نیت سے ادا کیا بھاگنے کے لیے، اس سے یہ زکوٰۃ سے بھاگنا اس کے لیے مفید نہیں ہوگا، زکوٰۃ دینی ہی پڑے گی، وہ حضرات یہ کہیں گے. اسی طرح اور استباحۃ الخروج، بیوی کو اوپر والا جو مسئلہ آیا، اب انتفاع بالمطلوب، اور کوئی چیز ہے عبادات کے علاوہ عادات وغیرہ کی قبیل کا کوئی عمل شریعت کی شرط اور معنی کو چھوڑ کر کرے گا تو قابل اعتبار نہیں ہوگا، حکم اس کے اوپر جواز کا مرتب نہیں ہوگا، وہ جو چاہتا ہے وہ حکم مرتب نہیں ہوگا، شریعت کی شرط اور صفت اور سببیت والا ہی مؤثر ہوگا. یہ تو دنیا میں، عبادات میں تو دوبارہ کرنی پڑے گی، اور عادیات وغیرہ چیزیں ہیں تو ان کے اوپر جو حکم لگتا ہے شرعی اعتبار سے مالک بننے کا، زکوٰۃ کی ادائیگی کا، اس قسم کے بیوی کے حلال ہونے کا یہ نہیں ہوگا. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ حضرات حلال میں حلال نہیں سمجھتے،
अगरचे इनके यहाँ कुछ ऐसी भी चीजें हैं कि एक आदमी इस तरीके से कर रहा है हलाला, तो वो हजरात तो मालिकिया तो दिल की नीयत और करीने का एतबार और फस्क और अदम फस्क वगैरह की शर्तें नहीं लगा रहे, तो मालिकिया हनाबला के यहाँ तो मुतलक इस तरह का अमल काबिल एतबार नहीं होगा। इस एतबार से इनके यहाँ ये शोहर सानी शोहर अव्वल के लिए हिल्लत करने वाला नहीं होगा, इंतफा बीवी का नहीं होगा। आखिरत के एतबार से तो हमारे यहाँ भी गुनाह होता है, उनके यहाँ भी गुनाह होगा। हर ऐसा फैल जो माजून उनकी ही जिसमें शरअन इजाजत है, युस भी हो गई वो माजून इनकी मबाह है, जायज अमल है, लेकिन कभी कभार वो जायज अमल भी नाजायज हो जाएगा, उसके सियाक व सबाक और उसकी नीयतें या उसके नतीज क्या होते हैं उसको देखकर। यहां से अब तक जो कायदे जिक्र किए थे ये कस्दे शारे की मुनाकिस, यानी कस्दे शारे अलग है और कस्दे मुकल्लफ और मुनाकजा हो रहा है। अब यहां से ये कहना चाहते हैं कि आपका कस्द भी सही है, कोई आपकी नीयत गड़बड़ नहीं है, लेकिन आपके अमल का नतीजा ऐसा निकलता है जो शरण पसंदीदा नहीं है, तो वो मबाह अमर भी आपके हक में गैर मबाह हो जाएगा। आप सुन ही चुके हैं मिसाल सिर्क, इसकी इतनी बड़ी फजीलत जिक्र की और किस बकी नहुसत अहादीस और कुरान ने जिक्र फरमाया, हम अनुतकुल्ला वकुनु मास सादिकिन का अम्र अल्लाह पाक ने फरमाया, इतनी ताकीदी हुक्म, लेकिन अगर आप सच्ची बोलकर आपकी नीयत फसाद फैलाने की है तो उस शख्स का एतबार हदीस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया। मैदान जिहाद में अबू दाऊद और मुस्लिम की रिवायत सुन ही चुके हैं, मैदान काज़िम में अल हर्ब खुदातुन खिदातुन, लड़ाई एक चाल है, धोखा नहीं बोलेंगे हम। हजरत मौलाना कासिम साहब आती ही रहते हैं, दाबिल में पढ़ाते थे और छुट्टियों के दिन थे, अचानक चोरी वहां चोरी के खतरात महसूस हुए तो रात को अचानक कुछ ऐसा लगा कि कुछ चोर आए हैं, तो हजरत ने कहा कि 200 इधर जाओ 300 उधर जाओ, बेहनत आन भी ना होता लेकिन इस तरीके की आवाज लगाई तो चोर समझे कि और ये जमात जादून गिरती है नली लसान इस तरीके की तो इस तरीके की। अच्छा, इसी तरीके से हम लोग पढ़ते थे, हमारे दौरे में एक साथी थे सुफी साहब के, तो इत्तेफाक से हमारी मजलिस में किसी एक साहब की गीबत हो गई साथियों ही में से, अब वो उनके सामने गए और ये कहा कि देखिए हमने तुम्हारी गीबत की है। तो मैंने उनको कहा कि वो तुमको तो जानता ही है कि तुम गीबत करने वाले हो, लेकिन तुम्हारे साथ बैठे हुए पर तुमने शक डाल दिया कि मैंने तो नहीं की है, इन दूसरों ने की है, इसलिए आपका तसव्वुफ जो है वो दूसरों को नुकसान पहुंचाए, इल्जाम लगाना है। तो ये इस तरीके से होता है। अब शरीयत में ये चीज जायज थी लेकिन अब बतला नहीं रहे, इसीलिए किसी की गीबत की हो तो इससे तलाक ही क्या। उलमाए किराम और सूफिया ने बहुत सारी चीजें बतलाई, उसके अंदर ये कहा कि क्या उस मजलिस में जाकर उससे माफी मांग ली जाए, तो कहा कि कभी ऐसा होता है कि आप माफी मांगने जाओ तो वो कहेगा कि अच्छा यही धंधे करते रहे हो, मेरे खिलाफ गई यानी थानी के पास एक साहब आए और ये कहा कि हजरत फुलाने ने ऐसा किया, तो अच्छा बैठो उनको बुला लेते हैं, बुला लेंगे तो बात साफ हो जाएगी। तो हजरत थानी ने दूसरे मौके पर फरमाया कि उसने तो गाइबाना तकलीफ दी और तुमने, लेकिन इसका मतलब ये है कि जब नुकसान उसको हो रहा हो तब तो कहना है, तब तो गीबत मबा हो, और अगर नुकसान नहीं है महज आप अपनी दिल की हवस निकालने के लिए एक शेख के मुरीदीन में खुलाफा में इस तरीके की चीजें होती रहती है, शेख से कुर्बत के लिए असातिज़ा से कुर्बत के लिए इसकी उसकी न उसकी लगी पीछे इस तरीके की चलती रहती है, तो शरीयत ऐसे जायज अम्र को भी अदम जवाज ही कहेगी। अब कोई ये कहे कि मैं तो जायज काम कर रहा हूँ, तो यकीनन तो जायज कर रहा है लेकिन नतीजा उससे बुला ही नहीं कर रहा है। अदम जवाज वाली जो शक्लें कुरान और हदीस ने जिक्र की है उन्हीं में से तेरी जवाज वाली शक्ल बनती है, नतीजा वो वही पैदा कर रही है जो शरण पमन है। अक्सर या गालिब, अब अक्सर और गालिब ये सब इजाफी चीजें हैं, हम कोई ग्रेड तय नहीं कर सकते हैं कि 25% हो, तो एक तो फुकाहा ने जिक्र मना टिका ने जिक्र किया एतिकाद जाजिम ने एतिकाद गैर जाजिम सुना होगा नहीं शाह यकीन जन्द गालिब, मेरा भी जन्द गालिब ये कि सुना ये सवाउन अफसद अलमुमारिसुल, यहाँ कस्द करे या न करे इसका कोई मतलब नहीं है, नतीजा जो गलत निकल रहा है इससे मालूम हुआ कि किसी काम को अच्छा समझकर आप कर रहे हैं और वो काम गलत नतीजा पैदा करता है। थानी रहमतुल्लाह अलैह की किताबें हैं, मेरे पास पाकिस्तानी नुस्खा है तोहफतुल उलमा, और वो यहाँ दूसरे उनवान से छपी है, मुफ्ती जैद साहब ही की है,
एक में तो मदरसे इंतजामिया तलबा असातिजा चंदा इन सब की बहस की हजरत है, और दूसरे में मुस्तकिल फिकह के उसूल और कवायद वगैरह ही जिक्र किए हैं। ये मुफ्तियों के लिए बहुत अच्छी चीज। उसी में ये मसालेह के सिलसिले में आपने बहुत सी चीजें जिक्र की कि मसलहत का लिहाज बहुत जरूरी है। आप एक काम सही कर रहे हैं लेकिन मसलहत उस काम की नहीं है इस मौके पर, तो आपको उसको छोड़ना होगा। ये इस किस्म की चीजें जरूरी है। लेकिन कब? जबकि मकसदा गालिब या अक्सर हो। अब ये गालिब और अक्सर का मतलब 50% से तो ऊपर ही है, 50% पर तो शक आएगा, बराबर सराबर है तो इससे ज्यादा कुछ हमने गालिब कहेंगे, लेकिन हम इसके फीसद मुतयन नहीं कर सकते। रात दिन तजर्बे से जो वाकया पेश आएंगे उसके एतबार से अक्सरिया और गालिबिया का एतबार होगा। बस ये कायदा जिक्र करते हैं, इसकी जिम्मे में कई मिसाल आगे जिक्र करते हैं।